Namaskar, warm welcome. You all are watching us on eVidya channel number 9 and this is a live interactive session of NCRT. My name is Rujan Rajput and for class 9 student we have a special session of mathematics and we are going to learn triangle part 4 in this particular session with ma'am Mrs. Veena Prakash. Ma'am is a senior PGT mathematics from Campion School, Bhopal. Ma'am, namaskar, warm welcome. Namaskar Srijanji and namaskar to all my learners. So learner, this is a live interactive session. You may connect to your queries and questions. So we have so much mediums to connect with us. So there is a live interactive session. So there is a contact number that's also flashing on your screen. It is 8800440559. Beside this, you can write a mail to us through dth.class9@cert.nic.in. So that's in chapter part 4 triangle. Also we have a part of this session and ma'am, I also want to know, can you summarize the past session of this particular topic? Yes, sure Sridhanji. Actually in the last 3 classes what we discussed was the criteria that is required to prove the congruence of two triangles. So we discussed in the first class about this SAS criteria, that is, in two triangles, if two sides and this angle included between the two sides are equal, the two triangles are said to be congruent. Then we use this criteria to prove a theorem, that is ASA congruence theorem. ASA means between two angles of the two triangles, any two particular angles, and between the two angles there is a side, this is a side connecting the two angles. If that side is also equal along with the two angles, then the two triangles will always be congruent. So we discussed about this using certain examples also. Now in this class we'll take a SSS congruence, RHS congruence. Now what is this SSS congruence? SSS congruence, as the word says, if the three sides of one triangle, they are equal to three sides of another triangle, then the two triangles are said to be congruent. Like you can see in this triangle ABC, in this triangle PQR, these are representation. Maine kuch mark kiya na, they are all known as representation. Like ABQ par ek line hai ye, and PQQ par ek line hai. They are same. That means AB jo hai, wo PQ ke equal hai. And BC के ऊपर double line है with different color, but आप बच्चों जब exam आप जब class में लिखेंगे, you will not have the liberty of using too many colors. तो आप ऐसे एक ही color पे, that is pencil से बनाओगे, तो pencil से बनाएंगे तो दो line, three line ऐसे कुछ representation डालेंगे, जिसका मतलब ये है कि वो part equal है. That is the meaning of this representation. ठीक है? तो ये बहुत important है ये representation के बाद. That is AB जो है line PQ के equal है, BC जो है side QR के equal है, and AC जो है side PR के equal, ये दिया हुआ है. ऐसा केस है, if such we have such case, then the two triangles will always be congruent. तो ये अपने पास ये एक theorem है. Now दूसरा theorem ये है, that is, and again as I said, most important thing is how to write this congruence relation. That is, आपने ये जो triangle लिखा है, ABC vertex लिखा जो है, वो किस order में लिखना है for the next triangle? That is very important. Like यहाँ A to B लिखा है, तो that means A से B, AB means we assume that it is A to B, and then we have BC, that is B to C. तो इस order को आप बिल्कुल follow करेगा, जैसे यहाँ पे P to Q है, Q to R है. So जो triangle लिखेंगे for the second triangle, पहला तो हम कोई भी order में लिख सकते हैं, first triangle को किसी भी order में लिखें. आपने ABC लिखा है तो उसका corresponding sides angles वो दिखना बहुत जरूरी है. इसका order change नहीं हो सकता है. अगर आपने ये, मैं बार-बार हर class में बता रही हूँ, आपने इसको randomly लिखा, that is QPRPQ लिखा है, the triangle, that is triangle ABC congruent to triangle RQP अगर लिखा है, तो इसका meaning ये होता है कि AB जो side है, वो RQ के बराबर है. RQ के equal है, जबकि ऐसा नहीं है, AB side PQ के equal है. So ये part बहुत important है, क्योंकि आप किस तरह से एक figure को दूसरे figure पर overlap करता है, that matters. किसी भी side से निकल से, मैंने दोनों palm देखे, आपने दोनों palm पे इस तरह से overlap किया, तो आपको दिख रहा है कि दूसरा palm पीछे सामने से नहीं दिखेगा ना, क्योंकि एक दूसरे के congruent होते हैं, they are overlapped. But मैंने अगर ऐसे को overlap किया, तो आपको लग रहा है कि ये overlapped है?
मेरे तो दो फिंगर्स अलग दिख रहे हैं, तो ये ओवरलैपिंग नहीं है। कि तो ओवरलैपिंग किसी भी ऑर्डर में नहीं हो सकता, एक पर्टिकुलर ऑर्डर में होना है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। हर क्वेश्चन में ये इंपॉर्टेंट है कि आपने किस साइड्स और किस एलिमेंट्स को इक्वेट किया है। सो दिस इज रिगार्डिंग द फर्स्ट थिंग दैट वी हैव SSS. अब दूसरा एक और है, दैट इज नोन एज RHS. नाउ व्हाट इज दिस RHS? RHS इज, अगर दो ट्राइंगल्स है, दोनों राइट एंगल ट्राइंगल है, द ट्राइंगल्स आर राइट एंगल, दैट मीन्स दोनों ट्राइंगल्स के एक एंगल 90 डिग्री है, देन द हाइपोटेन्यूज, हाइपोटेन्यूज किसको बोलते हैं, द साइड ऑपोजिट टू 90 डिग्री, वो साइड और एक साइड, कोई भी एक साइड, एनी वन साइड ऑफ वन ट्राइंगल, एक ट्राइंगल का हाइपोटेन्यूज और एक साइड, कौन सा ट्राइंगल का, एक राइट ट्राइंगल का हाइपोटेन्यूज और एक साइड, अगर दूसरे ट्राइंगल के, दूसरे राइट एंगल ट्राइंगल के हाइपोटेन्यूज और एक साइड से इक्वल है, तब भी दोनों ट्राइंगल्स एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट होते हैं। दैट इज वॉट वी हैव एज द नेक्स्ट थियरम, दैट इज नोन एज RHS. R स्टैंड फॉर राइट, राइट मीन्स राइट एंगल, ट्राइंगल जो है राइट एंगल होना चाहिए, H स्टैंड फॉर हाइपोटेन्यूज, S स्टैंड फॉर कोई एक साइड, सो दैट इज अ रिप्रेजेंटेशन, ये एक रिप्रेजेंटेशन है। जैसे आपने इसमें देखा, इसमें क्या दिख रहा है कि ये एंगल B जो है, दिस एंगल B इज 90 डिग्री, एंगल Q 90 डिग्री है, तो ये दोनों ट्राइंगल्स जो है ए बी सी, दोनों राइट एंगल ट्राइंगल है, तो एक कंडीशन सेटिस्फाई हो गया, राइट आर सेटिस्फाई हो गया, और एक हाइपोटेन्यूज, हाइपोटेन्यूज में द साइड विच इज ऑपोजिट टू 90 डिग्री, कौन सा साइड है इसमें, ए सी, इसमें कौन सा साइड है, दैट इज पी आर, दैट इज हाइपोटेन्यूज, वो भी इक्वल दिख रहा है आपको, रिप्रेजेंटेशन सेम है, इट्स इक्वल, और एक साइड, कौन सा साइड दिख रहा है मुझे इक्वल, ए बी दिख रहा है, ए बी पी क्यू के इक्वल दिख रहा है, सो दैट मीन्स एक साइड भी इक्वल है, तो देयरफॉर द टू ट्राइंगल्स विल ऑलवेज बी कॉन्ग्रुएंट। तो आप जब पी क्यू को, आर को ए बी सी के ऊपर रखेंगे, तो पी क्यू शुड बी ऑन ए बी, बी सी शुड, क्यू आर शुड बी ऑन बी सी, तो राइट एंगल 90 डिग्री बी एंड क्यू जो है अपने आप ही ओवरलैप होता है, सो दिस इज नोन एज RHS. तो ये चार हमारे पास क्राइटेरियाज है, तो ये ही हमें देखना है कि क्राइटेरिया फॉर कॉन्ग्रुएंस ऑफ ट्राइंगल, दैट इज अगर हमारे पास कोई क्वेश्चन है, दैट इज कॉन्ग्रुएंस ऑफ ट्राइंगल हमें प्रूव करना है, तो हम ये चार के हेल्प से प्रूव करते हैं, दैट इज कोई भी दो ट्राइंगल के दो साइड और उसके बीच वाला एंगल ले लो, या दो एंगल और उसके बीच वाला साइड, और ऑल थ्री साइड इक्वल, और एक राइट नाइट, दो राइट एंगल ट्राइंगल का हाइपोटेन्यूज और एक साइड इक्वल है, तो ट्राइंगल विल ऑलवेज बी कॉन्ग्रुएंट। तो ये क्राइटेरिया हमें मिलना चाहिए कोई भी क्वेश्चन में, तब हम ये क्राइटेरिया यूज करके ट्राइंगल का कॉन्ग्रुएंस प्रूव कर सकते हैं। ठीक है, हमने कुछ क्वेश्चंस बेस्ड ऑन दीज किया है, अब हम इस पे भी डिस्कस करेंगे, बट हियर मैंने थोड़ा मिक्स क्वेश्चंस लिया है कि हमें कौन सा थ्योरम यूज करना है फॉर दैट क्वेश्चन, वो भी हमें समझना चाहिए। लाइक ये वाला एक क्वेश्चन है, इन टू ट्राइंगल, जिन्होंने क्या दिया है, दो ट्राइंगल्स है ए बी सी और डी ई एफ, इसमें इंफॉर्मेशन ये दिया है कि ए बी जो है ऑफ ए बी सी इक्वल टू डी ई ऑफ द अदर ट्राइंगल, ए सी ई एफ के बराबर है, तो दो ट्राइंगल्स दिए हमारे पास, दो ट्राइंगल्स है हमारे पास, एक ये ट्राइंगल है ए बी सी, एज्यूम करिए दिस इज वन ट्राइंगल एंड दिस इज अनदर ट्राइंगल, फाइन। अब हमको क्या दिया है इसके बारे में, दिस इज ए बी सी डी ई एफ, ठीक है, आपको क्या प्रूफ करना है, क्वेश्चन क्या बोल रहा है, इन टू ट्राइंगल्स नेम द टू एंगल, दैट इज मस्ट बी इक्वल सो दैट द टू ट्राइंगल्स आर कॉन्ग्रुएंट। आपको ये साइड इक्वल दिया है, बी ए सी दिया है इक्वल टू ई एफ, अब आप दैट मीन यहां पे आपके पास दो साइड का इंफॉर्मेशन है, ठीक है, अब आपको एक एंगल बिटवीन द टू ट्राइंगल्स बताना है जिसके कारण दोनों ट्राइंगल्स कॉन्ग्रुएंट होंगे, तो कौन सा वो एंगल होना चाहिए, दैट इज द क्वेश्चन, किस एंगल को आपको ढूंढना चाहिए सो दैट ये ट्राइंगल बिकम्स कॉन्ग्रुएंट। हमारा जो थ्योरम है वो है एस ए एस, एस ए एस का मीनिंग ये है कि वो जो एंगल आप ढूंढ रहे हैं वो दो साइड्स के बीच में होना चाहिए, तो इन दोनों ट्राइंगल के बीच का कौन सा, साइड्स के बीच का कौन सा एंगल होगा, ए, लाइक वाइज वो ये डी एंगल होगा फॉर दिस ट्राइंगल, दैट मीन्स हमें एंगल बी ए सी और एंगल ई डी एफ ये दोनों इक्वेट करना है, तभी हमारे पास वी हैव द कॉन्ग्रुएंस, राइट। तो दिस इज एक कंडीशन पूछा गया कि हमें ऐसा कौन सा इंफॉर्मेशन चाहिए जिससे कि वो कॉन्ग्रुएंस प्रूव हो जाएगा।
नाउ दूसरा क्वेश्चन ये दिया है कि दो ट्राइंगल है, दो ट्राइंगल है, इसके एक साइड है ए बी एंड दैट्स इक्वल टू क्यू आर. फाइन, तो जहां एज फार एज पॉसिबल वॉट यू ऑल शुड डू इज, जो हमने जिस तरह से हमने पहला ट्राइंगल बनाया है ए बी सी, उसी स्ट्रक्चर उसी फॉर्मेट में आप दूसरा ट्राइंगल भी बनाइए. लाइक ए बी को फर्स्ट लेफ्ट साइड में बनाया ये, तो क्यू आर को भी आप ऐसे ही लिखिए. अब ये क्यू आर है कि आर क्यू है यहाँ पे वो देखना पड़ेगा. ये क्यू आर यहाँ लिखे कि आर क्यू लिखे ये आपको देखना पड़ेगा विद द नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन. नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन क्या दिया उन्होंने, एंगल ए जो है एंगल आर के बराबर है. तो एंगल ए का पोजीशन तो ऊपर दिख रहा है, दैट मीन्स आर का पोजीशन ऊपर है. तो दैट मीन्स ये जो पोजीशन हमने पहले मार्क किया था पॉइंट, ये रूल आउट हो गया. तो अब हमारा करेक्शन क्या हुआ, ये आर होना चाहिए क्योंकि एज पर दिस इंफॉर्मेशन ए और आर जो है सेम है. तो ए का पोजीशन पहले ट्राइंगल में कहा है, वर्टिकल है. तो आर का भी पोजिशन दूसरे ट्राइंगल में वर्टिकल ही रखिए क्योंकि आर क्यू दैट इज इक्वल टू ए बी. अब क्वेश्चन क्या है, विच साइड ऑफ द टू ट्राइंगल्स मस्ट बी इक्वल. अब इसमें आपको ढूंढना है ए बी, सॉरी लेट मी मार्क इट, ए बी जो है इक्वल टू क्यू आर, आर क्यू है. यहां लिखा मैंने क्यू आर है बट एक्चुअली वो आर क्यू से इक्वल है. एंड देन एक एंगल इक्वल है, तो हमारे पास एक एस हो गया. और इन्होंने बोला भी बाई एस ए एस कॉन्ग्रेटस, एस ए एस कॉन्ग्रेंस का मीनिंग ये है कि आपको ए ढूंढना है बीच में बिटवीन द टू, तो टू साइड मस्ट बी इक्वल. तो कौन सा साइड होना चाहिए अपने को, विच साइड शुड बी दैट, एक एस ए जो है दिस इज इक्वल टू आर एंड ए दे आर इक्वल, ए एंगल इक्वल टू आर एंगल है, ये साइड हो गया, दिस इज वन साइड. तो द थर्ड एलिमेंट जो तीसरा एलिमेंट है वो एक साइड है, वो साइड कहां होना चाहिए, दैट शुड बी द वन विच इज कनेक्टिंग दिस एंगल, दैट इज ये वाला साइड. सो द पॉइंट पी हमारा यहां होगा. So the triangle, which side should be equal? Which side should be equal? That is, side AC should be equal to side RP. Agar side AC equal to RP hai, to triangle ABC will be congruent to triangle. Ab kaun sa triangle kya hoga wo? A is corresponding to R very clearly written. To hum pehle R se likhenge. Now A se bhi ek length hai, side of the triangle hai. To R se leke Q, that is the side that we have. So automatically the third vertex jo hai, wo third position pe rahega. So ye ek order hai which has to be very clearly expressed. Theek hai? So this is the one we have for the two triangles. Now dusra question hai. Ab ye question hai hamare paas. In the given two figure, PQ jo hai hamara equal to PR. PQ length equal to PR. And Q angle equal to angle R. Are the two triangles congruent? आपको इन दो इंफॉर्मेशन से आपको ये deduce करना है कि ये दोनों triangles congruent है या नहीं. तो ये जो information जो दिया है वो क्या क्या information है, one is related to side, the other one is related to angle. तो आपको साइड एंड एंगल रिलेटेड congruence कौन कौन सा है, एक है साइड एंगल साइड दैट इज एस ए एस, दूसरा है ए एस A. ये है दो कंडीशन विच कैन बी टेकन अप. अब इनमें से आपको कौन सा यूज होगा इसमें वो देखिए. अब ये जो ट्राइंगल ये दिया है कि विच टू ट्राइंगल, ये ट्राइंगल आर द ट्राइंगल कॉमन, यहां लिखना था मुझे ट्राइंगल पी क्यू एस एंड ट्राइंगल पी आर टी, ये दोनों ट्राइंगल की बात कर रहे हैं. तो आप क्या करें इसको कि एक बार आप थोड़ा सा आप इसको सेपरेट, जैसे मैंने लास्ट क्लास में कहा था, थोड़ा सा हम इसको सेपरेट भी करके देखेंगे. इसी फॉर्मेट में आप सेपरेट करेंगे. देखिए पी क्यू पी क्यू एस और दूसरा है पी टी आर, दैट्स पी टी आर हमने सेपरेट कर लिया. अब इस सेपरेट करने के बाद व्हाट टू डू इज, ये जो इंफॉर्मेशन दिया है इसमें रिप्रेजेंटेशन से मार्क करिए. लाइक पी क्यू इज इक्वल टू पी आर, तो आप उसको मार्क करिए, पी क्यू पी आर के बराबर हो गया. एंगल क्यू इज इक्वल टू एंगल आर, एंगल क्यू और एंगल आर भी इक्वल हो गया. अब आप एज आई सेड क्या ढूंढेंगे, आप या तो एक साइड ढूंढिए या तो एक और एंगल ढूंढिए. तो इसमें से आपको कौन सा दिख रहा है क्लियरली, इन दोनों फिगर से देख के बताइए कौन सा दिख रहा है इक्वल. लाइक आप क्यू एस अगर साइड ढूंढ रहे हैं तो साइड कौन सा होना चाहिए, क्यू एस, और इस साइड में वी हैव टी आर. Now, QS और TR के बारे में हमें कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, they are equal or not. क्योंकि कुछ मार्क ही नहीं, कुछ है ही नहीं इंफॉर्मेशन.
तो आप क्या ढूंढेंगे कि दैट मीन्स हमें एस नहीं ढूंढ सकते हैं, तो लुक फॉर अनदर एलिमेंट दैट इज एंगल. वो कौन सा एंगल हो सकता है? अब यहां देखिए ध्यान से, क्यू पी एस जो मेजर लिख रहा है वो ये एंगल है, टी पी आर ये एंगल है. अब उसको वापस फिगर में लेकर आइए. क्यू पी एस मीन्स ये एंगल की बात कर रहे हैं और टी पी आर वो भी सेम एंगल है. दैट मीन्स ये जो एंगल है इट इज कॉमन टू बोथ द ट्राइंगल्स. सो विल द टू ट्राइंगल्स बी कॉन्ग्रुएंट? दैट इज हमारे पास क्या इंफॉर्मेशन है, पी क्यू जो है पी आर के बराबर है, दैट्स गिवन. And then angle Q is equal to angle R, that's also given. अब हमने ढूंढ लिया है, we have found that एक triangle का P, angle जो है P, दूसरे triangle का भी same है, T, P, R दोनों same है, तो इसका reason है that is common. So therefore we have identified one side, another angle and another angle. देखिए ये दो angle के बीच का side है ना equal, ये दोनों angle के बीच का side है equal. So isn't it ASA congruence? So which congruence is this? It is ASA. So this is how we have to take up the solutions. ठीक है? तो geometry में ऐसे ही करते हैं. हमें split करने के लिए भी आना चाहिए. अब ये देखिए दूसरा question है. CDE is an equilateral triangle formed on the side CD of a square ABCD. ठीक है? अब ये question थोड़ा सा ध्यान से देखिए. इसमें क्या लिखा है? कि CDE जो है, ये जो triangle दिख रहा है आपको CDE. Can you see this? ये सी डी ई दिख रहा है ना आपको ट्राइंगल. ये एक इक्विलैटरल ट्राइंगल है. इक्विलैटरल ट्राइंगल का मतलब क्या है? ट्राइंगल सी डी ई इज इक्विलैटरल, मतलब इज इक्विलैटरल का मीनिंग ये है कि ऑल साइड्स आर इक्वल, ऑल साइड्स आर इक्वल एंड ईच एंगल, ईच एंगल का मेजर क्या है? ईच एंगल मेजर्स 60 डिग्री. ये है इसका मीनिंग. दैट इज मेजर ऑफ दिस एंगल, ये ऑटोमेटिकली इसका मेजर 60 डिग्री होगा. सो दिस इज द इंफॉर्मेशन दैट यू हैव. ठीक है, ये इक्वल भी है एंड ईच एंगल मेजर 60 डिग्री. ठीक है, ओके फाइन, ये हो गया इसका मेजर 60 डिग्री. नाउ एबीसीडी जो है एक स्क्वायर है. एबीसीडी स्क्वायर है तो इसका मतलब अगर मैंने ए बी का लेंथ और बी डी का लेंथ जो भी है, दिस इज इफ आई टेक दिस एज ए, इसका भी लेंथ ए हो जाएगा, इसका भी लेंथ ए हो जाएगा, इसका भी लेंथ तो ए हो जाएगा. इसका मीनिंग क्या है कि ट्राइंगल जो है बनाया है हमने उसका भी हर साइड का लेंथ ए हो गया. तो तीनों साइड का लेंथ ए हो गया है ना. अब हमको क्या प्रूव करना है? ए ई इज इक्वल टू बी. अब यहाँ पे तो हमारे पास पूछा ही नहीं है कि कॉन्ग्रुएंस के बारे में बात करना है, हमें तो कुछ और रिजल्ट प्रूव करना है. रिजल्ट क्या है? ये लाइन, ये ए ई एंड ये लाइन बी ई, ये दोनों इक्वल है कि नहीं, ये प्रूव करना है. तो ये तो अब कॉन्ग्रुएंस से क्या रिलेशन है? ये कॉन्ग्रुएंस से रिलेटेड है. कैसे रिलेटेड है? आप इसको अगर ध्यान से देखेंगे, ए ई जो है वो एक ट्राइंगल का एक साइड है. As I said, इसको थोड़ा सा आप स्प्लिट करके देखिए. okay. इस फिगर को आप थोड़ा सा स्प्लिट करिए, जैसे ए से लेके डी एंड देन डी से लेके ई. सो दिस इज हाउ वी गेट दिस ट्राइंगल, है ना. दिस इज ए, दिस इज डी एंड दिस इज ई. लाइकवाइज दूसरा जो ट्राइंगल है वो है बी से लेके सी एंड देन ई. दिस इज व्हाट यू हैव, ये है अपने पास ट्राइंगल. तो इसी फॉर्मेट में आप स्प्लिट करिए, जैसा है उसी पोजीशन को आप अलग करके देखिए. दिस मैंने अलग कर दिया है दोनों फिगर को. और अब इसमें जो इनपुट्स है डालिए. क्या इनपुट्स दिख रहा है? एडी का लेंथ ए है, तो एडी का लेंथ ए है, तो कैन आई राइट बीसी का लेंथ भी ए? लिखना दिख रहा है मुझे इक्वल. डीई का लेंथ तो ट्राइंगल इक्विलैटरल होने के कारण वो ए है, और सीई का भी लेंथ ए है. आ गया दो साइड इक्वल, दिख रहे हैं ना दो साइड अपने को इक्वल. समझ में आ रहा है सृजन जी? देखिए दो साइड हमारे पास इक्वल हो गए. अब हमें क्या ढूंढना है? तो क्लियर जो विजिबल चीज है जो था हमारे पास, दो साइड्स, ये तो हो गया. अब हमारे पास कंडीशन क्या है कि या तो हम इसके बीच वाला एंगल को ढूंढे, या तो ए को, दिस इज एस ए एस, और दो साइड है, थर्ड साइड दैट इज एक साइड और यूज करिए. ये जो एस एस है इसके साथ एक और साइड लेकर आइए, थर्ड साइड को भी लेकर आ जाइए. कैन यू प्रूव? वही तो पूछा है क्वेश्चन. थर्ड ही तो साइड है ए ई जो बी ई की इक्वल, वही तो हमें प्रूव करना है. तो हम इसको यूज ही नहीं कर सकते क्योंकि ये तो हमें तब मिलेगा जब हमारा ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट है. ये तो है ही नहीं अपने पास. इसका मतलब वी आर लुकिंग फॉर एन एंगल बिटवीन दीज टू साइड. अब आपको कोशिश करना है कि ये जो एंगल जो बना है बी सी ई और ए डी ई, इन दोनों को हमें इक्वेट करना है. आप कैसे इक्वेट करोगे? दैट इज द क्वेश्चन.
अब जो इन्फॉर्मेशन है उसको कैसे हम हैंडल करके लेकर आएंगे, अब ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये जो मेजर है एंगल का, ये एंगल ए डी सी का मेजर तो 90 डिग्री है क्योंकि वो एक स्क्वायर है, और डी सी ई जो ट्राइंगल वो एक इक्विलैटरल ट्राइंगल है, तो इसका मेजर क्या हुआ, ई हुआ. सो व्हाट इन्फॉर्मेशन डू वी हैव, हमारे पास इंफॉर्मेशन क्या है, एंगल ए डी सी इज equal to angle BCE which measures 90 degree क्योंकि वो एक square है. और दूसरा information ये है कि angle CDE is equal to angle BCE is equal to 60 degree because the triangle is triangles are equilateral, triangle is equilateral triangle. ठीक है, this is an equilateral triangle given, that is given to us. ये दिया हुआ है, इसमें कोई हमें ऑप्शन नहीं है, इट्स अ गिवन. अब इन दोनों को इंफॉर्मेशन को यूज करके मैंने इन दोनों को कंबाइन करने की कोशिश किया, तो व्हेन आई कंबाइन इट व्हाट आई गेट, कंबाइन मींस एडिशन. एडिशन क्या किया मैंने, एंगल एडीसी को एंगल सीडीई से ऐड किया लेफ्ट हैंड साइड में, वैसे ही हमने बीसीई को डीसीई से ऐड कर दिया. मैंने दोनों का मेजर क्या हो जाएगा, एक का 90 है एक का 60 है, दोनों का मेजर विल बी 90 प्लस 60 दैट इज 150 डिग्री. तो दैट मीन्स ये दोनों ट्राइंगल्स के ये जो एंगल है इसका मेजर 150 डिग्री होगा. इक्वल हो गए कि नहीं, तो अगर इक्वल हुआ तो व्हाट इज दैट इंफॉर्मेशन दैट वी हैव कि ट्राइंगल नाउ एडी इज इक्वल टू बीसी एज वेल एज डीई इज इक्वल टू ईसी. द तीन इंफॉर्मेशन, सो दीज थ्री इंफॉर्मेशन इंप्लाइज ट्राइंगल ए D E congruent to triangle. अब इसमें क्या order से लिखें? AD was equivalent to BC. तो shall I start with BC or CB लिखना है? ये भी देखना पड़ेगा आपने को. BC लिखे या CB? अगर आपने CB लिखा, तो third point will be E. इसका मतलब BE will be equal to DE. BE तो नहीं है, DE equal to CE है. That means ये जो order हमने select किया, ये गलत है. तो what is it? It is B C E. By which rule is the two triangles congruent? It is congruent by the SAS congruence. अब this what does that say? Once the two elements are अपने पास triangle congruent हो गया है, तो इसका मतलब ये है कि उसका हर element will be equal. हर element में आपसे पूछा गया है कि side AE, तो side AE will obviously be equal to side BE. तो इसको बोलते हैं corresponding parts of the two congruent triangles. Yes, ma'am. That's a wonderfully explained by you, ma'am. And thank you so much. As we have a short of time in between, you perfectly clear this topic to our viewers. So viewers, ये session था mathematics का, जिसमें हम वीना प्रकाश ma'am के साथ हैं, जो कि Campion School भोपाल से हमारे साथ connected हैं, और उन्होंने triangle part 4 में आज किस तरह से questions, theorems को हमारे लिए जो है examination purpose से इतना clearly समझाया. ma'am, इसके लिए thank you so much. बहुत बहुत धन्यवाद. थैंक यू. तो बच्चों, कुछ ही देर में हम एक और लाइव सत्र लेकर आप सभी के साथ कनेक्ट होंगे. ये होगा कक्षा 9 के बच्चों के लिए सोशल साइंस का एक सत्र, जिसमें कि विषय रहेगा कॉन्स्टिट्यूशनल डिज़ाइन. इसी सत्र की तरह अगला सत्र भी बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, लाइव और इंटरेक्टिव रहेगा. तो आप अपने प्रश्न और प्रतिक्रियाओं के साथ ज़रूर हमारे सभी सत्रों के साथ जुड़ें. यहाँ मैं सृजन राजपूत आपसे लेना चाहूँगी इस सत्र से अनुमति. आप यूँ ही CIET NCERT के सभी लाइव सत्रों को देखते रहें. नमस्कार.